أشهد أن محمد رسول الله. سورة الشورى، اور یہ سورت جو ہے اب ان چار سورتوں میں یوں سمجھ لیے کہ کلائمیکس ہے، اس مضمون کا کلائمیکس نقطۂ عروج یہاں آ رہا ہے، اور وہ ہے اجتماعی عملی توحید. انسان جو ہے ایک متمدن حیوان ہے، یہ مانتے ہیں سب لوگ، تمدن مل جل کر رہتا ہے، اسے اجتماعی نظام وجود میں آتا ہے. اجتماعی نظام کے مختلف پہلو ہم نے شمار کیے ہیں، ایک معاشرتی نظام ہے، اس سے بھی پہلے آئلی نظام ہے، خاندانی نظام ہے، پھر معاشرتی نظام ہے، پھر اقتصادی یا معاشی نظام ہے، پھر سیاسی نظام ہے. یہ تمام جو نظام ہیں یہ جب تک کہ اللہ کی حاکمیت کے تابع نہیں ہوتے تو گویا کہ اجتماعی سطح پر تو توحید نہیں ہے، وہ تو شرک ہے. پھر افراد جو ہیں اکیلے اکیلے اس میں ہو سکتے ہیں، وہ واحد ہوں، اور وہ کس شکل میں ہوں گے؟ جبکہ وہ تن من دھن اس باطل اور مشرکانہ نظام کا قدا قما کر کے اور وہاں توحید کا نظام قائم کرنے کے لیے لگے ہوئے ہوں، اور انہوں نے اس کے اندر لگا دیے ہوں، تب تو وہ ہے موحد، ورنہ تو وہ مشرک ہے. اگر مشرکانہ نظام کو انہوں نے دل سے تسلیم کر لیا، اسی مشرکانہ نظام میں وہ اپنی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، پاؤں پھیلانے کے لیے، جائیداد بنانے کے لیے، اپنے کوئی پروفیشن میں شائن کرنے کے لیے، کسی اور معاملے میں ساری بھاگ دوڑ اس کے لیے ہو رہی ہے، اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے اس نظام کو ذہنت قبول کر لیا. تو جنہوں نے اس طاغوت کو قبول کر لیا انہوں نے اللہ کا انکار کیا، چاہے وہ نمازیں پڑھتے ہوں بلکہ تہجد بھی پڑھتے ہوں. تو اقامت دین کی اصطلاح اس صورت میں آ رہی ہے، اور اقامت دین کے موضوع پر یہ قرآن مجید کا ذروۂ سلام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم عین سین قاف. یہ ویسے تو دو صورتوں میں سے ایک ہے جس میں پانچ حروف آئے ہیں، ایک ہم پڑھ چکے ہیں کاف ہا یا عین صاد، لیکن یہ اس اعتبار سے منفرد ہے کہ حامیم علیحدہ اور عین سین قاف علیحدہ. تو دو آیتیں اس سورہ مبارکہ کی یہ منفرد ہے کہ جو حروف مقطعات پر مشتمل ہے. مجھے اس سورہ مبارکہ سے بھی جو ایک خصوصی مناسبت ہے وہ میں عرض کر ہی دوں کہ سب سے زیادہ تو سورہ حدید، لیکن مکی قرآن میں سورہ حدید کا جو متوازن اور اس کا جو بدل ہے وہ سورہ شورا ہے. جو مقام سورہ حدید کو حاصل ہے مدنی قرآن میں، وہی مقام سورہ شورا کو حاصل ہے مکی قرآن میں. اور یہ بھی دیکھ لیجئے کہ تقریباً یہ دگنی ہے اس سے، اس کی آیات ہیں 29، اس کی آیات ہیں 53، اور چونکہ مکی قرآن جو ہے وہ دگنا ہے مدنی قرآن سے اپنے حجم کے اعتبار سے. کذالک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم. کذالک، اسی طرح وحی کرتا ہے اللہ اے نبی آپ کی طرف اور ان لوگوں کی طرف بھی کرتا رہا ہے جو آپ سے پہلے تھے، وہ اللہ جو العزیز ہے الحکیم ہے. اب یہ کذالک کس چیز کی طرف اشارہ ہو رہا ہے؟ ایک تو یہ کہ جو بھی لوگ تھے اس وقت ان کے سامنے تھا کہ اس طریقے سے حضور کہتے تھے مجھ پر وحی آئی ہے، اور ایک اس سورہ مبارک کے آخر میں بھی آ جائے گا وحی کی قسمیں، جن کا کہ میں نے اس تعارف قرآن والے لیکچر میں ذکر کیا تھا، تو وہاں آگے جا کر آ جائے گا کہ وحی کس کس طور سے آتی ہے، انسانوں پر آتی رہی ہے. تو کذالک کی تشریح اس صورت میں وہاں ملے گی. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں، وہو العلی العظیم، اور وہ بہت بلند و بالا ہے اور بہت عظمت والا ہے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن، آسمان قریب ہے کہ اوپر سے پھٹ پڑے، یعنی اوپر ان کے اتنا بوجھ ہے، اتنا وزن ہے، اتنے فرشتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ بالشت بھر جگہ بھی خالی نہیں ہے جہاں کوئی نہ کوئی فرشتہ اللہ کا یا سر بسجود نہ ہو یا کھڑا نہ ہو قیام میں اللہ تعالیٰ کے لیے. تو یہ کیفیت ہے وہاں پہ. وما یعلم جنود ربک الا هو، اس جو تیرے رب کے جو لشکر ہیں انہیں کوئی جانتا ہی نہیں سوائے خود اس کے. تو وہ پھٹ پڑنے کے تیار ہیں. بل ملائکہ تو یسبحون بحمد ربہم، یہ سورہ مومن میں یہ بات آ چکی ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ اہل زمین میں سے جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. بل ملائکہ تو یسبحون بحمد ربہم، وہ اپنے رب کی تسبیح کے ساتھ حمد بھی کرتے ہیں. ویستغفرون لمن فی الارض، اور زمین والوں کے لیے جو زمین میں ہے اہل ایمان ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، آگاہ ہو جاؤ یقین اللہ ہی غفور ہے، اللہ ہی رحیم ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ ہستیاں کہ جنہیں ان لوگوں نے سمجھ لیا اولیاء، حمایتی، مددگار، بچانے والا، شافع، اور ان کے ذریعے سے تقرب حاصل کر لیں گے.
اللہ حفیظ علیہم، اللہ تعالیٰ خود ان کا بھی نگران اللہ ہے، وما انت علیہم بوکیل، اور اے نبی آپ کو ان کے ذمہ دار نہیں ہے۔ وکذالک اوحینا الیک، کذالک پھر آ گیا، جیسے کذالک پہلی آیت میں تھا اور یہ ساتویں آیت میں بھی ہے، اس کذالک کا مفہوم آگے جا کے واضح ہوگا۔ اسی طرح ہم نے وحی کیا ہے آپ کی طرف اے نبی قرآن عربیاً، یہ قرآن عربی، لتنذر ام القرى ومن حولها، تاکہ آپ خبردار کر دیں بستیوں کی ماں یا بستیوں کی جڑ، سب سے بڑی بستی، سب سے اہم بستی۔ یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ قصص کی آیت نمبر 59 میں آیا تھا، حتی نبعث فی امھا رسولا، جو بھی علاقہ ہے اس کی جو مرکزی بستی ہے ہم عذاب نہیں بھیجتے رہے جب تک کہ اس کی مرکزی بستی کے اندر رسول نہ بھیج دیں۔ تو اب یہ ام القرى ہے، جو مکے جو عرب کے لیے ام القرى ہے، ویسے یہ پوری دنیا کا ام القرى ہے۔ لتنذر ام القرى، اگر حضرت آدم واقعتاً یہ بات صحیح ہے کہ بیت اللہ حضرت آدم کا بنایا ہوا ہے، تو معلوم ہوا کہ پوری دنیا کا جو ہے واقعتاً ام القرى پھر یہی ہے، بیت العتیق، بہت پرانا گھر، تاکہ آپ خبردار کریں ام القرى کے رہنے والوں کو، من حولہا، جو ان کے ارد گرد ہیں۔ یہ مفہوم پہلے بھی آ چکا ہے، میں نے عرض کیا ارد گرد جو ہے وہ تو دائرے کھینچتے جائیے تو پوری دنیا اس میں آ جائے گی۔ وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ، اور خبردار کرنا ہے اس جمع ہونے والے دن، قیامت کا دن، لا ریب فی، جس میں کوئی شک نہیں ہے، فریق فی الجنت، ایک گروہ ہوگا جو جنت میں جائے گا، وہ فریق فی السعیر، اور ایک جماعت ہوگی کہ جو جہنم میں جائے گی۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ چاہتا تو انہیں ایک ہی امت بنا دیتا، سبھی مومن ہوتے، وَلَٰكِنْ يُدْخِلُ مَن يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ، لیکن نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ داخل کرتا ہے جو چاہتا ہے، جو خواہش مند ہوتا ہے، جو اس کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہے، اس کو اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے۔ یہ مفت میں وہ اللہ تعالیٰ اپنی یہ رحمت اور اپنی جنت جو ہے مفت میں دینے کو نہیں ہے، اس نے نہیں بنائی ہے، جو چاہتا ہے اس کا ارادہ کرے پھر اس کی قیمت ادا کرے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر، اور جو ظالم ہوں گے، مشرک ہوں گے، کافر ہوں گے، ان کا پھر نہ کوئی ولی اور حمایتی ہے اور نہ کوئی مددگار ہے۔ ابھی تخم من دون ہی اولیاء، دوبارہ وہی بات آئی، کیا انہوں نے اللہ کے سوا جو ہے کہ اپنے اور حمایتی اختیار کر لیے ہیں، فاللہ هو الولی، تو اے کم عقلو اللہ ہی ہے ولی، ایک ہی ولی ہے، بس اس کو پکڑو، اسی کو اپنا ولی مانو۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور وہو یحیی الموتا، وہی ہے کہ جو زندہ کرے گا مردوں کو، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله، یہاں سے اب مضمون شروع ہو رہا ہے، اس کی تمہید بن رہی ہے، تمہارے مابین جو بھی اختلاف ہو اس کے فیصلے کا حق اللہ کے پاس ہے، حاکم وہ ہے، اس کے لیے ہے حاکمیت، سوورنٹی بلانگس ٹو ہم اینڈ ہم الون، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتان آزری، اس کی حاکمیت کے تحت پورا نظام زندگی کا آ جائے گا، تو اس کا نام ہے اللہ کا دین قائم ہو گیا، توحید بالفعل اس پورے نظام میں قائم ہو گئی، ایک اللہ کی حکومت، ایک اللہ کی مرضی، ایک اللہ کا قانون۔ ذالکم اللہ ربی علیہ توکل، تو وہ ہے اللہ میرا رب، اس پر میں نے توکل کیا ہے، وإلیہ انیب، اور اسی کی طرف میرا رجوع کرنا ہے، فاطر السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمین کا پیدا فرمانے والا ہے، جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے تمہاری ہی نو سے تمہارے لیے بیویاں بنا دی، جوڑے بنا دیے، ومن الانعام ازواجا، اسی طرح چوپایوں میں بھی، ہر سپیشیز کے اندر نر بھی ہے مادہ بھی ہے، یذرؤکم فی، اسی سے وہ تمہاری افزائش کرتا ہے، افزائش نسل، اسی سے تمہیں پھیلاتا ہے، لیس کمثلہ شیء، اس کی یونیک ہستی، اس کے مثال کسی بھی کوئی شے نہیں۔ اب یہ کیا کریں، ایک چیز ایبسلیوٹ نیگیشن کے لیے ہماری زبان میں کوئی اسلوب ہے ہی نہیں، اس جیسی کوئی شے نہیں، اس کی سی کوئی شے نہیں، اس کی مثال کسی بھی کوئی شے نہیں۔ اب یہ اس سے زیادہ یہ اور اس کے اندر ایمفیسس کا، ایبسلیوٹلی یونیک، لا مثل له ولا مثال له ولا ضد له ولا ضد له، وہ جو بھی آپ الفاظ اتنے بھی جمع کرتے جائیں گے، وہو سمیع البصیر، اور وہی ہے سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا، لہو مقالید السماوات والارض، اسی کے لیے ہیں آسمان اور زمین کی تمام کنجیاں، یبسط الرزق لمن یشاء، وہ بچھا دیتا ہے اور کھول دیتا ہے، بست وسیع کر دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے، وہ یقدر،
और जिसके लिए चाहता है माप तोल कर राशनिंग करके देना शुरू कर देता है। इन्नहु बिकुल्लि शयइन अलीम, और यह भी उसके इल्म पर है कि किसके लिए यह बेहतर है किसके लिए वो बेहतर है, वह हर चीज का जानने वाला है। अब जो आयत आ रही है वो इस सूरह मुबारका का क्लाइमैक्स है और इस मौजू पर कुरान मजीद का क्लाइमैक्स है इकामत दीन के मौजू पर। शरा लकुम मिनद्दीन, ए मोहम्मद पर ईमान लाने वालों, ए मुसलमानों, तुम्हारे लिए अल्लाह ने दीन में वही शय मुअय्यन की है, मा वस्सा बिही नूहन, जिसकी वसीयत की थी नूह को, वल्लज़ी औहैना इलैक, और जिसकी वही की है हमने ए मोहम्मद आपकी तरफ। क्योंकि पहले खिताब है लकुम, शरा लकुम, यहां उम्मत से खिताब हो रहा है, शरा लकुम, बस सिर्फ फर्ज यह कि या अय्युहल लज़ीन आमनू या नहीं आया, ये मक्की सूरतों के मिजाज का तकाजा है कि वह ना आए, लेकिन जमा के सीधे से वाजे कर दिया कि बाकी जगह हम देख रहे हैं कि वाहिद के सीधे में खिताब करके और बिलवास्ता उम्मत, यहां उम्मत से खिताब है। शरा लकुम मिनद्दीन, तुम्हारे लिए दीन में वही शय मुकर्रर की है, मा वस्सा बिही नूहन, जिसकी वसीयत की थी उसने नूह को, वल्लज़ी औहैना इलैक, और जिसको की वही की हमने मोहम्मद आपकी जानिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, और जिसकी वसीयत हमने की इब्राहिम को और मूसा को और ईसा को, अन अकीमुद्दीन, के दीन को कायम करो। दीन एक तो मालूम हुआ इस आयत से कि दीन सबका एक है, दीन नूह का और हुजूर का और इब्राहिम का और मूसा का ईसा का अलैहिमुस्सलात एक ही है, दीन तो एक ही है। इन हाज़ी उम्मतकुम उम्मतन वाहिदा वअना रब्बुकुम फअबुदून, दीन तो एक ही है, शरीयतें मुख्तलिफ हैं, लेकिन दीन को कायम करो। मूसा के दौर में उन पर यह फर्ज था कि दीन को कायम करो, उसके लिए लड़ो, जाओ जंग करो और उस खित्ते जमीन को हासिल करो जिस पर अल्लाह का दीन कायम कर सको। तो सही सबकी यही थी जद्दोजहद, यही थी तौहीद का वो तकाजा था कि सिर्फ इंफरादी तौर पर, अव्वल तो यह कि सिर्फ अकीदे में नहीं अपने भी अमल में तौहीद जो है कबूल करो और इख्तियार करो, और अमल में भी सिर्फ इंफरादी नहीं, इज्तिमाई तौहीद को बर्पा करने के लिए कायम करने की जद्दोजहद करो। अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फीह, दीन में तफरके में मुबतला ना हो जाओ। अल्लज़ीना फर्रकू दीनहुम, भी हम पढ़ चुके हैं, दीन को फाड़ देना कि जिंदगी के एक हिस्से में अल्लाह का हुक्म माना जा रहा है, दूसरे हिस्से में किसी और का माना जा रहा है, यह तफरका। या दूसरा तफरका कि आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि रफा यदैन ज्यादा साबित है, मैं करता हूं, किसी की राय है कि नहीं, इमाम अबू हनीफा का मौकफ जो है वो ज्यादा सही है, वो नहीं करता, कोई हर्ज नहीं, लेकिन दीन में, दीन एक है, दलील होगी अल्लाह और उसके रसूल की, दीन में फर्क नहीं। वो तो चाहे हनफी है, मालिकी है, शाफी है, हम्बली है, सलफी है, दीन तो सबका एक है इस्लाम। इसी तरह शरीयत मूसवी और भी किसी और की होगी, सैयद मोहम्मदी, दीन सबका एक, इसमें तफरका नहीं होना चाहिए। दीन को कायम करने की जिद्दोजहद करो, वला ततफर्रकूफी, दीन में तफरका ना हो। यह है वो इकामत दीन की फर्जियत। इसमें चूंकि आम तौर पर तर्जुमा जो है शायद आपके पास भी हो, तो कायम रखो दीन को कर दिया गया है, वो भी सही है। दो ही सिचुएशन मुमकिन है, या तो दीन कायम है तो इसे कायम रखो, सही है, खेमा अगर खड़ा है तो खड़ा रखा जाएगा कि आंधी आ रही है तो आप उसकी रस्सियों को पकड़ रहे हैं, उसके बांसों को पकड़कर खड़े हो रहे हैं ताकि खेमा गिर ना जाए, इसको कायम रखो, खेमा गिर गया तो खड़ा करो, अब असरे नौ उसे आप इलेक्ट करेंगे। तो ये दोनों तर्जुमे बिल्कुल सही है, कायम करो कायम रखो, कायम है तो कायम करो, कायम नहीं है तो रखो, और कायम नहीं है तो कायम करो। अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकूफी कबर अल मुशरिकीन मा तदहुम इलैह, बहुत भारी है ये मुशरिकीन पर बात जिसकी तरफ ए नबी आप उनको बुला रहे हैं। उन्होंने तो जिंदगी तकसीम की हुई है, जो खुदा का है वो खुदा को दो और जो कैसर का है वो कैसर को दो, हुकूमत का है हुकूमत को दो और जो मौलवी का है वो मौलवी को दो। अब ये तकसीम है जिस पर दुनिया चल रही है, और इस पर अगर फर्ज कीजिए उलमा भी राजी हो गए, ठीक है हमें तो जो कुछ है वो मिल ही रहा है ना, तो वो तो फिर गोया कि उस दीन की तरफ ही हो गई। जिसने इस तकसीम के ऊपर अपने दिल को मुतमईन कर लिया, जिसने रिकनसाइल कर लिया ज़हनन अपने आप को इस तकसीम के साथ, उसका फिर अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं, चाहे मुश्रिकों को कितना नागवार हो, मुश्रिक तो पसंद नहीं करेगा इसको। अल्लाह यज्तबी इलैहि मन यशा, अल्लाह जिसको चाहता है अपनी तरफ खींच लेता है, वह यहदी इलैहि मन युनीब, और जो खुद रुजू करता है उससे वादा है उसका कि हिदायत देगा।
ये अल्लाह की शान है, अल्लाह किसी को राह चलते को बुला लेता है। इसको सूफिया कहते हैं सालिक मजजूब और मजजूब सालिक। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो बड़ी मेहनत करते हैं, मुशक्कत करते हैं, सलूक तय कर रहे हैं, रूहानी मंजिलें तय कर रहे हैं, फिर कहीं जाकर वो ऐसी जगह पर पहुंचे कि वो कह सकते हैं कि हाँ आप किसी मकाम पर आ गए हैं, अल्लाह का कोई कुर्ब हासिल हो गया। एक वो होते हैं जिन्हें अल्लाह पहले खींच के अपने करीब कर लेता है पहले, और फिर वो सलूक तय करते हैं। तो कुछ लोग इस किस्म के होते हैं। सिद्दीकीन जो है वो सालिक मजजूब हैं, शुहदा जो है वो मजजूब सालिक है। खींच लिया हजरत उमर को अल्लाह ताला ने, उनके अपने मिजाज की वो कैफियत थी नहीं, उनको बिल्कुल मिजाज ही और था, उनकी दिलचस्पी ही और थी, वो तो खींच लिया। वमा तफर्रकू इल्ला मिन बादे मा जाअहुम इल्मु बगयन बैनहुम, और इन्होंने तफर्का नहीं किया और ये नहीं तकसीम हुए मगर इसके बाद कि इनके पास इल्म आ चुका था। अब ये जो इकामत दीन का दावत लेकर हुजूर खड़े हुए, तो एक तो इनके मुखातिबीन मुशरिक थे। फरमाया कि ए मुशरिक, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुशरिकीन के लिए तो है ही बहुत मुश्किल बात कि आपकी बात को कबूल कर सके। कबूरा अल मुशरिकीन मा तदू मिले, तो बहुत बईद है इससे। अलबत्ता आपको अगर ये ख्याल हो कि ये अहले किताब जो है ये तो वाकिफ है अल्लाह से, किताब से, तौरात से, इंजील से, और ये तो कयामत को भी मानते हैं, फरिश्तों को मानते हैं, सब कुछ मानते हैं, ये तो आसानी से मान लेंगे, ये भी उम्मीद ना रखिए आप। यहां हुजूर को बताया जा रहा है कि आप ऐसी तवक्कुआत ना रखें, इसलिए कि इन लोगों ने तफरका डाला है जबकि इनके पास हक आ चुका था। किस लिए? वमा तफर्रकू इल्ला मिन बादे मा जाअहुम इल्मु बगयन बैनहुम, ये आपस में जिद्दम जिद्दा है, आपस में कौन ऊपर और कौन नीचे की बहस में ये पड़े हुए हैं, तो ये आपको कैसे ऊपर मान लेंगे? आपका किबला कैसे मान लेंगे? ये एक दूसरे का किबला नहीं मानते। यरूशलम दोनों का किबला है लेकिन एक ने शर्की कर लिया, एक ने गर्बी कर लिया। जब अहले किताब जो है आपस में झगड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, वहूं यतलून किताब, और जबकि वो पढ़ रहे हैं एक ही किताब। कालत यहूद लैसत नसारा अला शय, व कालत नसारा लैसत यहूद अला शय, वहूं यतलून किताब। तो नबी आपको कैसे मान लेंगे? जहां तवक्को ना रखिए। तवक्को अगर होती है इंसान को तो फिर मायूसी होती है। बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट, फिर जो अल्लाह की तरफ से आ गया उसके ऊपर शुक्र अदा की। उम्मीद ना रखिए, उम्मीद ज्यादा रखेंगे तो जल्दी मायूस हो जाएंगे, थक जाएंगे। कबूर आदल मुशरकिन, अब ये देखिए इकामत दीन की जिद्दोजहद इतनी मुश्किल शय है कि हुजूर से कहा जा रहा है कि आप जल्दी कामयाबी की तवक्को ना रखें। मुशरकिन के लिए तो खैर ये बहुत भारी है ही, इन अहले किताब से भी कोई तवक्को ना रखिए। वमा तफर्रको इल्ला मिन बादे मा जाअहुम इल्म बगयन बैनहुम वलौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिका इला अजलिन मुसम्मा, और अगर वो बात पहले ही से तेरे रब की जानिब से तय ना हो चुकी होती कि इनके लिए एक अजल मुसम्मा है, एक मुअय्यन वक्त है, लकुज़िया बैनहुम, इनके जो इख्तलाफात हैं उनके फैसले अभी चुका दिए जाते। वइन्ना लज़ीना ऊरिसुल किताब मिन बादिहिम, और जो लोग किताब के वारिस हुए हैं उनके बाद, लफी शक्किम मिन्हु मुरीब, वो धोखे में पड़े हुए हैं, शुकूक व शुभात में मुब्तला हो गए। जब अल्लाह ताला किसी उम्मत को किताब देता है और उस उम्मत के अंदर जो है फिर वहां के नौजवान फर्ज कीजिए तीसरी चौथी पांचवीं नस्ल में आकर देखते हैं कि जो इस किताब के आलिम है, पढ़ने पढ़ाने वाले हैं, आपस में दस्तों गरीबान हैं, लड़ रहे हैं, उनकी जिंदगियों को भी हम देखते हैं तो वो भी उसी तरह के दुनियादार हैं जैसे हम हैं, तो उनका एतमाद किताब पर से उठ जाता है कि हमने तो ये किताब पढ़ी नहीं, इन्होंने तो पढ़ी हुई है, ये तो इस किताब को पिए हुए हैं, और फिर इनका किरदार ये है, तो क्या है इस किताब में? फिर जरा नोट कीजिए इसको, वइन्नल्लज़ीना ऊरिसुल किताब मिन बादिहिम लफी शक्किम मिन्हु मुरीब, उनके अंदर शुकूक व शुभात रैब पैदा हो जाते। फलिज़ालिका फदो, फलिज़ालिका फदो, तो नबी आप इसी की दावत देते रहिए देते रहिए। ज़ालिका का इशारा किधर होगा? अन अकीमुद्दीन, इकामत दीन की दावत देते रहिए देते रहिए। वस्तकीम कमा उमरता, आपको इकामत दीन का हुक्म दिया गया है, दीन को गालिब करने की जिद्दोजहद के लिए आपको भेजा गया है, आप उसी पर जमे रहिए। नेवर सेटल फॉर एनीथिंग लेस, ये तो चाहेंगे कंप्रोमाइज करना। वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून, ये काफिर तो चाहेंगे कि आप जरा नरम पड़े तो वो भी नरम पड़ जाए, लेकिन आप नहीं, आप खड़े रहे। अलहक्कु मिन रब्बिकुम, सूरह कहफ में हम पढ़ चुके हैं, अलहक्को मिन रब्बिकुम फमन शाअ फलयूमिन वमन शाअ फलयकफुर, ये हक है तुम्हारे रब की तरफ से, जो चाहे पूरे पर ईमान लाए, जो चाहे छोड़ दे, दफा हो जाए।
अल्लाह को तुम्हारी जरूरत नहीं है, तुम्हें अल्लाह की जरूरत है। फलिजालिक फदउ वस्तकीम कमा उमिरत वला तत्तबि अहवाहुम, उनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए। यही बात है जो फिर आगे सूरह बकरा में आई। आगे इसलिए कह रहा हूं कि नाजिल तो बाद में होगी ना, अभी 5-6 साल के बाद नाजिल होगी सूरह बकरा। लन तरदान कर यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लता हूं, ए नबी यहूदी और नसरानी आपसे राजी नहीं होंगे जब तक कि आप उनकी पैरवी न करें। वो तो कहेंगे हमारे पीछे चलो, हमारी गद्दियां हैं, हमारे हमारी खानकाहें चली आ रही हैं, हमारे मदरसे हैं, हमारे यहां पे ये जो है मसनदें हैं हमारी, हमारे पीछे चलो, हम तुम्हारे पीछे क्यों चले। बड़ी अहम है ये तीन आयतें, बड़ी अहम है, बड़ी अहम है। शरा लकुम मिन दीन से शुरू होकर और ये 15वीं आयत, इन फलिजालिक फदउ वस्तकीम कमा उमिरता वला तत्तबि अहवाहुम वकुल आमंतु बिमा अंज़लल्लाहु मिन किताबिन, और कह दीजिए कि मेरा ईमान तो है उस किताब पर जो अल्लाह ने नाजिल की है। यह गोया के खुलासा आ गया ये सूरह हामिम सजदा का, वो किताब 6 दफा जो किताब का जिक्र उसमें आया है। इसकी दावत है तो इस किताब के जरिए से, इस्तिकामत है तो इस किताब को पढ़ने से इस्तिकामत होगी। उतलु मा उहिया इलैका मिन किताब रब्बिका वाकिमिस सलाह इन सलात तनहा अनिल फहशाए वल मुनकर वउमिर तो ले आ देना बैनकुम, और कह दीजिए मुझे हुक्म हुआ है तुम्हारे माबैन अदल कायम करूं। तुम मुझे को वाइज ना समझो, वाज गो वाइज किस्सा गो, वाज कहने के लिए आए अच्छी बातें कहीं, लोग भी गर्दन झुका के सुन लेते हैं, ये भी वाज कह के चले जाएंगे, कुछ खिदमत कर देंगे इनकी, कुछ पैसे इनको हम दे देंगे, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, एक महफिल हमने मुनक्किद कर ली, सवाब हो गया। बाकी ना वो कहते हैं कि हराम खोरी छोड़ो, ना हमने छोड़नी है, काम वही करना हमने जो हम कर रहे हैं। हाँ मजलिस हमने कर ली, ईद मिलाद मना ली हमने, इतना बड़ा जुलूस कर लिया, इतने बड़े बड़े उलमा आ गए उसके अंदर और बड़ा उम्दा हमारा शो हो गया, ठीक है। तो मैं वो नहीं हूं, हुजूर ने फरमाया मुझे हुक्म हुआ है अदल कायम करूं, जैसे कि हजरत अबू बकर ने कहा था, लोगों जब बैत खिलाफत हुई है तुम में से हर कमजोर मेरे नजदीक कवि होगा जब तक कि उसे उसका हक दिलवा ना दूं, और हर कवि ज़ईफ होगा जब तक कि उसे हक वसूल ना कर लूं। अदल को कायम करने के लिए मुझे भेजा है, वह उमिर तो ले आ देना बैना को, अल्लाह रब्बुना व रब्बुकुम, वैसे अल्लाह हमारा भी रब है तुम्हारा भी रब है, लना अमालुना वलकुम अमालुकुम, हमारे लिए हमारे अमाल है तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल है, ला हुज्जत बैनना, आपस में हुज्जत बाजी करने का कोई फायदा नहीं, अल्लाह यजमा बैनना, अल्लाह हमें जमा कर देगा, या तो इस दुनिया में जमा कर देगा। ये उन लोगों से बात कही जा रही है जो कुछ निस्बतन करीब होते हैं, वो कह रहे हैं नहीं इस तरह ना करो, इस तरह कर लो, मकसद तो तुम्हारा ठीक है, तरीक़ेकार ये नहीं, यूं करो, कहिए भाई देखिए हमारे सामने जो तरीक़ेकार है हम उस पर काम कर रहे हैं, हमें वो सही मालूम हो रहा है, आपको कोई और अच्छा लगता है आप उस पर काम कीजिए, इसमें हुज्जतबाजी क्या जरूरत है, आप भी मुखलिस हैं हम भी मुखलिस हैं, मकसद हमारा एक है, आज नहीं तो कल जमा हो जाएंगे, या आप पर वादे हो जाएगा कि हमारा तरीक़ेकार गलत था, या हम पर वादे हो जाएगा कि हमने जिसे सही समझा था वो गलत था, जुड़ जाएंगे। जब तक आप समझ रहे हैं कि आपका तरीक़ेकार सही है, हम समझते हैं कि हमारा तरीक़ेकार सही है, आप उस पर अमल कीजिए हम उस पर अमल करेंगे। अल्लाह रब्बुना व रब्बुकुम लना अमालुना व लकुम अमालुकुम ला हुज्जता बैनना व बैनकुम अल्लाह यजमाउ बैनना, अल्लाह हमें जमा कर देगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, जैसे मीना से चलते हैं काफिले, लाखों काफिले होते हैं जो चलते हैं, और वो 8-9-10 सड़कें हैं, सड़कें क्या हैं, वो सबके सब फुटबॉल के ग्राउंड्स हैं, चल रहे हैं काफले, लेकिन सब सड़कें जो हैं वो कन्वर्ज कर रही हैं अरफात पर, जैसे जैसे काफले बढ़ रहे हैं वो सड़कों के माबेन फासले कम हो रहे हैं। तो अगर तो हमारी मंजिल वाकई इकामत दीन है, तो चाहे हम उस सड़क से आ रहे हैं चाहे इस सड़क से आ रहे हैं, आगे पहुंच जाएंगे, अल्लाह यजमाउ बैनना, मैदान अरफात में तो हम जमा हो जाएंगे ना। और बिलफर्ज अगर दुनिया में हम जमा ना हुए, इलैहिल मसीर, एक दिन तो आना है ना कयामत का जब अल्लाह की तरफ अल्लाह की अदालत में खड़े होंगे, वहां तो एक जगह होंगे कि नहीं, वहां दूध का दूध पानी का पानी अलहदा हो जाएगा। वल्लज़ीन युहाज्जून फिल्लाह मिन बाद मस्तुजीब लहू हुज्जतुहुम दाहिज़तुन इंद रब्बिहिम, और वो लोग जो अल्लाह के बारे में हुज्जतबाजी ही में लगे रहे इसके बाद भी कि बहुत से लोगों ने उसकी दावत पर लब्बैक कह दी है, यानी असाबिकुन अव्वलून मैदान में आ गए हैं, और अब तो इंतजार है कि वल्लज़ीन तबऊहुम बेहसान, अब लोग आए जौक दर जौक आए फौज दर फौज आए, लेकिन जो लोग अब भी खड़े हुए हुज्जतबाजी कर रहे हैं
حجتهم داحظت عند ربهم, ان کی حجت بازی ان کے رب کے نزدیک بالکل پسپا ہے, پادر ہوا ہے, اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں. وعلیہم غضب, اور ان پر اللہ کا غضب ہے. ولہم عذاب شدید, اور ان کے لیے سخت عذاب ہے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان, یہ کتاب اور میزان ایک آیت میں جمع, یا یہاں ہے یا سورہ حدید میں ہے. سورہ حدید کی آیت نمبر 25, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط, یا یہاں ہے. اللہ ہی ہے جس نے اتاری ہے کتاب بھی حق کے ساتھ, اور میزان. میزان وہ نظام ہے دین حق کا. کتاب نے حق مقرر کر دیا ہے, میزان تول کر دیتی ہے. پھر اللہ نے دین کو مقرر کر دیا, لیکن دین کا نظام جب تک نہیں ہوگا تو دین کے مطابق فیصلے کیسے ہوں گے. اللہ نے تمہیں کتاب بھی دی ہے, نظام دیا ہے, میزان دی ہے. وما یدریک لعل الساعۃ قریب, کیا پتا کہ قیامت قریب آئی کھڑی ہو. اور الساعۃ سے مراد میری قیامت تو میری موت ہے. تم اگر اس میزان کو نصب کرنے کے لیے تن من دھن نہیں لگا رہے ہو تو کیا پتا مہلت عمل کل ختم ہو جائے. کیا پتا ہم میں سے کسی کو کل صبح کا سورج دیکھنا نصیب نہ ہو. کیا پتا تاخیر و تعویق میں وقت ضائع کرنا سب سے بڑی حماقت ہے. یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها, اس قیامت کے لیے جلدی مچا رہے ہیں وہ لوگ کہ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے. والذین آمنوا مشفقون منها, جو ایمان رکھتے ہیں وہ تو اس سے ڈرتے ہیں, لرزا و ترسا رہتے ہیں. جو سورہ نور میں ہم نے پڑھا, یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار, وہ لوگ تو اس مقام میں بلند پر پہنچنے کے باوجود لرزا و ترسا رہتے ہیں اس دن کے خیال سے جس دن اپنے پروردگار کے حضور کھڑے ہونا ہوگا. الذین آمنوا مشفقون منها ویعلمون ان الحق, وہ جانتے ہیں کہ وہ حق ہے, آ کر رہے گی. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال بعید, آگاہ ہو جاؤ جو لوگ قیامت کے بارے میں جھگڑتے ہیں اور اس میں شک و شبہ کرتے ہیں, وہ بڑی دور کی گمراہی میں پڑ چکے ہیں. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء, اللہ بہت باریک بین ہے اپنے بندوں کے لیے, اور وہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. یعنی اقامت دین کی جد و جہد میں یہ فکر نہ تمہیں ہو کہ کیا کھائیں گے کیا پئیں گے. میں آپ کو حضرت مسیح کا وہ قول بھی سنا چکا ہوں جو متی کی انجیل میں ہے, کیوں فکر کرتے ہو کیا کھاؤ گے پیو گے. کیا جنگل کی چڑیے جو ہیں جو نہ ہل چلاتی ہیں نہ بوتی ہیں نہ کاٹتی ہیں, لیکن صبح کو اپنے گھونسلوں سے نکلتی ہیں اور شام کو آسودہ ہو کر واپس آتی ہیں, تو وہ رب جو ان کو کھلاتا پلاتا ہے وہ تمہیں نہیں کھلائے گا. کیوں تشویش کرتے ہو کہ کیا پہنیں گے. جنگل کی سوسن کو نہیں دیکھتے کہ جیسا خوبصورت لباس اللہ نے اسے دیا ہے. سلیمان بھی اپنی ساری شان و شوکت کے باوجود ویسی پوشاک نہیں رکھتا تھا. تو جو اس گھاس کو یہ سب کچھ دے رہا ہے جو آج ہے اور کل جلا دی جائے گی, کیا وہ تمہیں نہیں, تمہارا تن نہیں ڈھانکے گا. لیکن تمہیں ایمان نہیں ہے. فرمایا اللہ لطیف ہے اپنے بندوں کے لیے. ایک دفعہ یکسو ہو کے فیصلہ تو کرو کہ اب اپنے آپ کو وقف کرنا اس کام کے لیے. اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے تمہیں گمان تک نہیں ہوگا. من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب, لیکن اس کے لیے اللہ پر ایمان ضروری ہے, توکل ضروری ہے. ہاں تھوڑا سا اللہ تعالیٰ امتحان بھی لے لیتا ہے, سختیاں بھی آ جاتی ہیں امتحان, پھر آدمی ثابت کر دے کہ میں تو یکسو ہوں, اے اللہ میں نے فیصلہ کر لیا, اللہ پھر راستے کھول دیتا ہے. وہو القوی العزیز, وہ تو بہت قوی ہے, زبردست ہے. اب یہ جو مضمون آگے آ رہا ہے یہ وہ ہے جس کی کلائمیکس ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں, من کانا یرید العاجل تعجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید. یہاں وہی مضمون مختصر آ رہا ہے. من کانا یرید حرص الآخرت نزد لہ فی حرصہ, جو شخص کے طالب بن گیا ہو آخرت کی کھیتی کا, ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے رہتے ہیں, بڑھوتری ہوتی رہتی ہے. ومن کانا یرید حرص الدنیا, اور جو بن گیا ہے دنیا ہی کی کھیتی کا طالب, نوتی ہی منہا, ہم اس میں سے اسے کچھ دے دیتے ہیں. فما لہ فی الآخرت من نصیب, پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ, یہ شرک کے معاملے میں یہ مضمون بہت اہم ہے. ایک تو بار بار آیا ہے کہ نہ اللہ نے کچھ سند اتاری, نہ سلطان اتاری, نہ کسی کتاب میں اس کے لیے کوئی دلیل اتاری, کہیں کچھ ہے ہی نہیں. لیکن یہ بات جو ہے یہ منفرد ہے یہ سورہ مبارکہ اس بات میں
क्या इनके कोई ऐसे शुरका भी हैं कि जिन्होंने इन्हें कोई दीन दिया हो, कोई कानून दिया हो, कोई निजाम दिया हो। लात उजामनात हो, बल कोई उन्होंने तुम्हें किताब दी है, कोई शरीयत दी है, कोई निजाम दिया। अम लहुम शुरकाओ शरऊ लहुम मिन दीन मालम यादम बेहिल्ला, जिसके कि अल्लाह ने इज़्ज़त न दिया हो, हुक्म न दिया हो। अगर तो वाकई कोई इलाह है, कोई वाकई है, तो उसे देना चाहिए। यह निजाम है तुम्हारे लिए, निजाम के बगैर कैसे इलाह हो गया। अम लहुम शुरका, क्या उनके कोई ऐसे शुरका है, शराउ लहू मिन दीन, कि उन्होंने दीन में कोई शय उनके लिए ऐसी तय कर दी हो कि मालम यादम बेहिल्ला, जिसका लिए हुक्म नहीं दिया अल्लाह ने। वलौला कलिमतुल फस्ल लक़ुदिया बैनहुम, और अगर एक फैसले की बात जो है वो पहले से तय न हो चुकी होती, इनके दरमियान फैसले कर दिए जाते। वइन्न ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम, और ज़ालिमों के लिए तो बहुत दर्दनाक अज़ाब है। तरा ज़ालिमीन मुशफ़िक़ीन मिम्मा कसबू, अब क़यामत का नक्शा खींचा जा रहा है। तुम देखोगे इन ज़ालिमों को, मुशरिकों को, काफिरों को, कि डर रहे होंगे, कांप रहे होंगे अपनी अपने करतूतों के तसव्वुर से। मिम्मा का सबू, अब उससे तो पता होगा, भले इंसान वाला नफ़्से ही बसीरा, इंसान को तो मालूम है अपनी कैफियत, तो मालूम है उसे, तो लर्ज़ा उतरसा होंगे। वह हुआ वाक़िउम बिहिम, और वो उनके ऊपर पड़ने वाला होगा। अब जो भी उन्होंने कमाया है वो गोया कि अब उनके सरों पर टूटने गिरने वाला होगा। वल्लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहात, और इसके बरक्स वो लोग जो ईमान लाए थे, जिन्होंने ईमान के तकाजे पूरे किए, अमल सालेह का हक अदा किया, फिर रौज़ातिल जन्नात, वो जन्नतों के बागात में होंगे। लहुम मा यशाउना इंदा रब्बिहिम, उनके लिए वो सब कुछ होगा उनके रब के पास, जो कुछ वो चाहेंगे। ज़ालिका हुवल फ़ज़लुल कबीर, यकीन ये बहुत बड़ी फजीलत है जो उन्हें हासिल हो जाएगी। ज़ालिकल लज़ी युबश्शिरुल्लाहु इबादहुल लज़ीना आमनू, ये है वो अंजाम नेक जिसकी बशारत दे रहा है अल्लाह अपने उन बंदों को। लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहात, जो ईमान लाए और नेक अमल करें। कुल ला असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन अजरन, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, कह दीजिए कि मैं तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता, कोई अजर नहीं मांगता, कोई मजदूरी नहीं मांगता, कोई इनाम मैंने कभी नहीं मांगा। इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, सिवाय कराबतदारी के लिहाज के। इस आयत को अहले तशय्यों ने तोड़ मरोड़ कर बना दिया है कि यहां में अहले तशय्यों ने इसके मफहूम को तोड़ मरोड़ कर बहुत गलत इससे नतीजा निकाला है, और वो ये कि ऐ नबी कह दीजिए कि मैं तुमसे कोई अजर तलब नहीं करता सिवाय इसके कि मेरे कराबतदारों से मोहब्बत करो, यानी और उसमें ख़ासतौर पर चूंकि उनके लिए जो है वो हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा और हज़रत हसनैन रज़ी अल्लाह ताला मजमाइन, उनका ख़ास तौर पर यह कि उनसे मोहब्बत जो है ये मुराद है यहाँ पर। हालांकि इसका मफहूम बिल्कुल जुदा है कि मैं तुमसे कोई अजर तो नहीं मांगता, लेकिन यह कि मैं तुमसे ये ज़रूर चाहता हूँ कि कराबत का लिहाज तो करो, मैं आखिर तुम्हारे कुनबे का आदमी हूँ, कबीले का आदमी हूँ, तुम जो कुछ मेरे साथ कर रहे हो, जो अरब की एक तहजीब है, उसका एक कल्चर है, कराबत का जो लिहाज होता है वो तो करो। तुम्हारा जो तर्ज अमल है उसमें तो गोया कि तुमने इन सारी ही जो भी हमारी रिवायात में से जो अच्छी चीज़ें थी, मेरी जिद्दम जिद्दा में, मेरे शिकाक में आकर तुमने सभी को नज़रअंदाज कर दिया है। बस ये है इसका मफहूम। कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुरबा, वमन यक्तरिफ हसनतन नज़िद लहू फीहा हुस्ना, और जो कोई भी कोई भलाई कमाएगा तो हम उसके लिए उसमें और भलाई में इजाफा करते रहेंगे। इन्नल्लाह गफूर शकूर, यकीनन अल्लाह ताला गफूर है और शकूर है। अम यकूलून इफ्तरा अलल्लाह कज़बन, क्या इनका ये ख्याल है कि ये कुरान मोहम्मद ने खुद घड़कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की तरफ मंसूब कर दिया है। फ़इन यशा अल्लाह यख्तिम अला क़ल्बिक, अब यहाँ पर खिताब हुज़ूर से करते हुए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐ मोहम्मद, अगर हम चाहें, अगर अल्लाह चाहे तो आपके कल्ब के ऊपर मोहर कर दे, यानी फिर ये कि ये जो आपके पास वही आ रही है वो वही नहीं आ सकेगी, यानी वही का आना जो है इसमें आपके इख्तियार को सिरे से ये दखल भी नहीं है। कुजा ये कि आप इसको बनाएं, घड़ें और इसको खुद तसनीफ करें, ये तो बिल्कुल खालिसतन आपके लिए वह भी शय है। अगर हम चाहें, अल्लाह चाहे तो ये कि इसी तरह जैसे कि सूरह बनी इसराइल में आ चुका है कि हम चाहें तो
لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ, پھر ہم لے جائیں, سلب کر کے لے جائیں آپ سے اس وحی کو, اور قرآن مجید آپ کے سینے میں سے ہم سلب کر لیں. اختیار مطلق ہمارا ہے. ان کو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شخصی طور پر کوئی دخل نہیں. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ, اور اللہ تعالیٰ باطل کو تو محو کر دیتا ہے, مٹا دیتا ہے, اور حق کا حق ہونا اپنی باتوں سے, اپنی کلمات سے ثابت فرما دیتا ہے. بس اس میں وقت لگتا ہے, لیکن یہ کہ بالآخر احقاق حق اور ابطال باطل, یہ الفاظ آئے تھے سورہ انفال میں, اس لیے کہ اس کے بعد جو ہے غزوہ بدر میں وہ احقاق حق اور ابطال باطل کا جو ہے مرحلہ گویا کہ وہ مبرہن ہو گیا, واضح ہو گیا, اور الفرقان فرق کر دیا اس نے حق و باطل کے مابین. انہ علیم بذات الصدور, یقیناً وہ واقف ہے اس سے بھی کہ جو سینوں کے اندر پوشیدہ ہے. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنِ عِبَادِهِ, اور وہی ہے کہ جو اپنے بندوں سے توبہ کو قبول فرماتا ہے. وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ, اور ان کی بہت سی برائیوں سے عفو و درگزر سے بھی کام لیتا ہے بہت سی برائیوں کے بارے میں. وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ, اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اس کے علم میں ہے. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ, اور جو لوگ ایمان لائے ہوں اور ایمان ان کے ساتھ نیک عمل کر رہے ہوں ان کی وہ دعائیں سنتا ہے, قبول فرماتا ہے, اور انہیں اپنے فضل سے اور دیتا ہے, مزید ان کے اندر ان کے ایمان اور اعمال کے اندر ترقی فرماتا ہے. والکافرون لهم عذاب شدید, اور جہاں تک کافروں کا تعلق ہے ان کے لیے تو پھر بہت سخت سزا ہے. ولو بسط اللہ رزقا لعباده لبغوا فی الارض, اگر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے زمین میں رزق کو کھول دیا ہوتا, خزانے جو ہے بہت کشادہ کر دیتا, ہر ایک کو بالکل با فراغت ہر وقت بہت سہولت رزق مل رہا ہوتا, تو پھر تو یہ زمین میں اور زیادہ سرکشی کرتے. ابھی ان کا حال یہ ہے کہ محنت کرنی پڑتی ہے, مشقت کرنی پڑتی ہے, تب ان کو دو وقت کی روٹی ملتی ہے, تب تو ان کی سرکشی کا یہ عالم ہے. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَٰكِن يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ, لیکن اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے اندازے کے مطابق جو چاہتا ہے. اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ, یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے باخبر بھی ہے اور دیکھ بھی رہا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ, اور وہی ہے کہ جو بارش برساتا ہے. مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا, جبکہ وہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں, یعنی موسم گزر رہا ہے اور بارش نہیں ہوئی ہے, تو دلوں کے اوپر جو ہے مایوسی کے سائے گہرے ہوتے جا رہے ہیں, لیکن اچانک پھر اللہ تعالیٰ بارش برسا دیتا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ, اور بارش کے برسنے سے پھر اس کی رحمت جو ہے وہ پھیل جاتی ہے, عام ہو جاتی ہے, اس کا بستر بچھ جاتا ہے. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ, اور یقیناً وہی ہے کہ جو پشت پناہ ہے, مددگار ہے, حامی ہے, اور اپنی ذات میں ستودہ صفات ہے, اسے کسی حمد کی حاجت نہیں ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمان اور زمین کی تخلیق. وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِن دَابَّةٍ, اور یہ کہ ان دونوں میں جو اس نے جاندار پھیلا دیے ہیں. ظاہر بات ہے کہ آسمانوں میں فرشتے ہیں, زمین میں آپ کو معلوم ہے حیوانات ہیں, حشرات الارض ہیں, طرح طرح کے جاندار ہیں, اور پھر انسان ہیں. وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ اِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ, اور وہ جب بھی چاہے گا ان کو جمع کرنے پر قادر ہے, چاہے وہ پھیل گئے ہیں, پوری زمین میں پھیل گئے ہیں, آسمانوں میں پھیلے ہوئے ہیں, لیکن جب اللہ چاہے گا انہیں جمع کر لے گا. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, اور تم پر جو کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو در حقیقت وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے. وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ, اور بہت سے تمہاری جو خطائیں ہیں ان سے تو اللہ تعالیٰ عفو کرتا رہتا ہے, معاف کرتا رہتا ہے, تمام غلطیوں پر نہیں پکڑتا, البتہ کچھ غلطیوں کے اوپر اس کا خمیازہ کچھ تھوڑا بہت تمہیں اس دنیا میں بھی دکھا دیتا ہے. وما انتم بموجدین فی الارض, اور تم اللہ تعالیٰ کو نہ تو زمین کے اندر ہرا سکتے ہو, شکست دے سکتے ہو, اور گویا کہ یہاں پر مخفف مانیے ولا فی السماء, جس طرح کہ اس سے پہلے آ بھی چکا ایک مقام پر, نہ آسمان میں, یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کو کوئی شخص جو ہے اس کو شکست نہیں دے سکتا, اس کی اپنی تدبیر ہے, وہ فعال لما یرید ہے, جو ارادہ کر لیتا ہے کر گزرتا ہے. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر, اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی ولی اور نہ مددگار. ومن آیاتہ الجوار فی البحر کالاعلام, اور اس کی نشانیوں میں سے وہ جہاز بھی ہیں جو چلتے ہیں دریاؤں میں اور سمندر میں, اور ایسے ہیں جیسے پہاڑ ایسے جہاز, بڑے بڑے جہاز. ان یشا یسکن الریح, اگر اللہ چاہے تو وہ ہوا کو کھڑا کر دے, ہوا کو ساکن کر دے, اس لیے کہ ظاہر بات ہے یہ بادبانی جہاز ہوتے تھے جو چلتے تھے اور ہوا ہی انہیں لے کر چلتی تھی. ان یشا یسکن الریح, اگر اللہ چاہے تو وہ ہوا جو ہے ساکن ہو جائے. فیظللن رواکد علی ظہرہ, تو پھر وہ کھڑے کے کھڑے رہ جائیں گے سمندر کی پیٹھ پر, یعنی سمندر کے جو ہے پانی کی سطح پر وہ کھڑے رہ جائیں گے.
इन नफीजाल कल आयात लिकुल सब्बार शकूर, यकीनन इसमें निशानियां हैं उन सब लोगों के लिए जो सब्र करने वाले हों और जो शुक्र करने वाले हों। और यूं भी कहुन्ना बिमा कसबू, या फिर अल्लाह ताला उनको गर्क कर दे, तबाह कर दे उन जहाजों को उनके गुनाहों की पादाश में। वह याफ़ो अन कसीर, लेकिन अल्लाह ताला बहुत सी गुनाहों से और बहुत सी खताओं और तकसीरात से तो दरगुजर फरमाता रहता है। वह यालमल्लज़ीना युजादिलूना फ़ी आयातिना मा लहुम मिन महीस, और ताकि इंसान जान ले कि जो हमारी आयात में जो झगड़ा कर रहे हैं, कठोजतियाँ कर रहे हैं, कि उनके लिए भागने की कोई जगह नहीं है। ये मज़ामीन जो आए हैं सूरह मुबारका में, वो जो आम मक्की सूरतों के मज़ामीन हैं, वही रद्दो कदा, वही उनके साथ गुफ्तगू मुशरिकीन के साथ, कुफार के साथ। लेकिन अब इस सूरत का इकामत दीन जो उसका जो असल जो एक्सिस है, इसका जो अमूद है, उसके एतबार से दूसरा नहायत अहम मकाम अब आ रहा है। आठ आयात हैं। इकामत दीन की जिद्दोजहद करने वालों में क्या औसाफ होने चाहिए? अगर ये औसाफ नहीं होंगे तो वो इकामत दीन की जिद्दोजहद नहीं कर सकेंगे। तो यहां पर नक्शा खींचा जा रहा है उस सीरत का, उस किरदार का, कि जो लोग ये तय कर ले कि इन सलाती व नुसकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो उसूली तौर पर एक अज़्म कर लें कि अब हमें अपनी बेहतरीन तवानाइयां और कुव्वतें सर्फ करनी है अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए, तो उनके अंदर क्या औसाफ पैदा होने चाहिए? वो जो अल्लामा इकबाल का एक बड़ा सादा सा शेर है, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जहां पैदा करे। तो ये औसाफ अपने अंदर पैदा करो ताकि तुम इकामत दीन की जद्दोजहद के लिए वाकई मौजू हो सको। पहली बात, फमा उती तुम मिन शैइन फमताउल हयाति दुनिया, जो शय भी तुम्हें दुनिया में दी गई है बस वो दुनिया की जिंदगी के का साजो सामान है, बरतना है। वमा इंदल्लाह खैरुम व अबका, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो खैर है और बाकी रहने वाला है। लिल्लज़ीन आमनु व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, उन लोगों के लिए कि जो ईमान रखते हो और अल्लाह पर अपने रब पर तवक्कुल करें। यानी पहली बात यह कि दुनिया और माफिया से उनका कल्बी ताल्लुक जो है वो इस तरह का हो जाए कि उसकी कोई अहमियत और वक्त उनके दिल में न रहे, और उन्हें यकीन हो जाए कि असल में हमारा मतलूब आखरत है, हमें जो चाहिए वो आखरत है, और उसकी तलब उनके दिल के अंदर रासिख हो चुकी हो। जब तक ये बेरगबती नहीं होगी दुनिया से, अगर कहीं भी ये दुनिया की मोहब्बत जो है कहीं वो लगी हुई है, फांस आपके दिल में चुभी हुई है, तो हो सकता है कि वो कहीं अड़ंगा लगाएगी और आप जो है अपने ख्याल में तो बड़ी तरक्की कर रहे हैं इकामत दीन की जिद्दोजहद में, लेकिन कहीं वो ऐसी अड़ंगा लगाएगी कि औंधे मुंह नीचे गिरेंगे। पहला फैसला यह है कि आदमी तय कर ले कि मैं तालिब आखिरत हूं या तालिब दुनिया हूं। और नंबर दो ये कि तवक्कुल अल्लाह पर। ये दो, एक आयत के अंदर ये दो शर्तें आई। अब आगे चलिए, वल्लज़ीना यज्तनिबूना कबायर अल-इस्म वल-फवाहिशा, और वो लोग कि जो इज्तनाब करते रहे बड़े बड़े गुनाहों से और बेहयाई के कामों से। जाहिर बात है कि अपनी सीरत को इन चीजों से अगर पाक नहीं करेंगे तो इस कदम में, इस मैदान में आगे नहीं बढ़ सकते। लेकिन यहां दोबारा नोट कर लीजिए कि यही मजमून सूरह निसा में आ चुका है, इन तजतनबू कबायर मातुल हौन अनहु नुकफिर अनकुम सय्यातकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। दूसरी मरतबा अब यहां आ गया है, यानी यह कि इकामत दीन के जो जिद्दोजहद करने वाले हों उन्हें कबायर के बारे में असल में ज्यादा हसास होना चाहिए। सगाई के मामले में जिस कदर ज्यादा हसास हम हो गए हैं वो असल में एक बिल्कुल गलत रुख है। सगाइर के बारे में कम और कबाइर के बारे में हो असल। सगाइर तो आज खुद भी इंदर हसनात सयात, जो नेकियां हम करते हैं उससे खुद ब खुद भी वो ऐसे सगीरा गुनाह जो है माफ होते चले जाते हैं। लेकिन हो जाता है उल्टा बरक्स हो जाता है मामला कि एक आदमी इन चीजों में तो बहुत ही जुजरस हो जाए और बहुत ही बारीक बीन हो जाए, लेकिन जो हजरत मसीह के अल्फाज हैं कि मच्छर तो छानते हो और समोचे ऊंट निकल जाते हो, ये सूरत हाल जो है ये बड़ी ही यूं समझिए कि पैथोलॉजिकल कंडीशन है, ये बीमारी की सूरत है। ये है कि बड़े बड़े गुनाहों से अपने आप को पाक करो और फवाहिश से और बेहयाई से। वहजामा गजेबू हम यकफरून, और यह कि अगर कभी कहीं गुस्सा आ जाए, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं सूरह हामी मसजदा में भी कि वइम्मा यंदगन्न का मिन शैतान नज़्गुन, वो अगर शैतान की कुछ छूट लगने ही लगे तो फौरन अल्लाह की पनाह तलब करो। वहजामा गजेबू हम यकफरून, जब उन्हें गुस्सा आता है तो उस गुस्से को ढांप देते हैं, गुस्से को पी जाते हैं। गफर के मानी ढांप देना है, वैसे इसके जो आम तर्जुमा है माफ कर देते हैं, बजाय इसके कि गुस्से में किसी पर हमला करें और किसी से इंतकाम लें, बल्कि उसके अंदर अफ़ की सूरत हो जब गुस्सा आए। एक है सोच समझ कर कोई इकदाम करना है, कोई आपने चैलेंज करना है किसी बातिल को और उसमें कोई आगे बढ़कर आपको इकदाम करना है, वो और बात है। एक है कि गुस्से में आकर कोई इकदाम किया जाए। वैजा मा गज़बू हुम यग़फ़िरून, तो वो माफ कर देते हैं, या यूं कहिए गुस्से को पी जाते हैं।
यानी गुस्से के ऊपर वो पर्दा डाल लेते हैं। गफर जो है मिगफर कहलाता है, खौद कि जो सर को ढांप लेता है ताकि तलवार का वार अगर सर पर आए तो सर बच जाए और खौद उसको रोक ले, तो मिगफर, गफर के मानी ढांप देना, गुनाह को ढांप लेने वाली शय है अल्लाह की मगफरत। इसी तरीके पर यह कि वह गुस्से को पी जाने वाला, वल काज़िमीन अल-ग़ैज़, ये हम पढ़ चुके हैं सूरह आले इमरान में। नंबर आगे चलिए, वल्लज़ीन इस्तजाबू लिरब्बिहिम, और वो लोग के जिन्होंने अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहा। वो पुकार कौन सी है? इस सूरह मुबारका में अब तक सिर्फ एक फेले अमर आया है जमा के सीगे में, अन अकीमुद्दीन, और एक फेले नहीं आया है जमा के सीगे में, वला ततफर्रकूफी, पूरी सूरत में अब तक नोट कर लीजिएगा जाकर। तो ये पुकार अल्लाह की कौन सी है? अकीमुद्दीन वला ततफर्रकूफी। इसी के लिए कहा था हुजूर से, फलेजाले का फद हो, इसी की दावत देते रहिए, आपकी दावत इकामत दीन की दावत हो, या आपकी किसी जुजवी शय के ऊपर आप जो है वो हैमर ना कर रहे हो, किसी जुजवी सी शय को आपने हदफ ना बना लिया हो, असल हदफ इकामत दीन, फलेजाले का फद हो, वस्तकीम कमाओ मिरता वला तो तबे आवा हो। अब यहां फरमाया वल्लज़ीन इस्तजाबू लिरब्बिहिम, जिन्होंने अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहा, वह अकामुस सलात, और नमाज कायम की, और वह अमरुहुम शूरा बैनहुम, चूंकि अब इज्तिमाई जिंदगी है, जमाती जिंदगी है, इसमें मुशावरत का निजाम होना चाहिए कि वो जो फैसले करें, जो कदम उठाएं, वो अब बाहमी मुशावरत से हो। यह भी रूह जब तक कि उस इज्तिमाईत के अंदर नहीं होगी बाहमी मुशावरत की, और यह कि कोई एक शख्स समझे कि बस हर मामले के अंदर मुझे अपनी मर्जी चलानी है, तो जाहिर बात है कि फिर वो काम आगे नहीं चलेगा। हम पढ़ आए हैं कि हुजूर से यहां तक कहा गया है कि ये जिन सहाबा से खता हुई है, गलती हो गई है, उनको भी आप वशाविर हूं फिल्म फाफवान हूं वस्तफिर हूं वशाविर हूं फिल्म, हालांकि उनसे खता हुई है, गलती हुई है, लेकिन फिर भी आप उन्हें अपने मशवरों में शामिल रखिए, इसलिए कि इससे दिलजोई होती है, साथियों के अंदर म्यूचुअल कॉन्सेप्ट डेवलप होता है, एक कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, और वो समझते हैं कि हमारी भी बात सुनी जाती है। और हुजूर ने बसा औकात अपनी राय को पीछे रखकर अपने साथियों की राय के मुताबिक फैसला किया। गज़वा उहद में यही हुआ है, गज़वा बदर में यही हुआ है कि जहां पर आपने कैंप लगाने का फैसला किया था, जब बाद साहबा ने आकर कहा कि हमें अगर इजाजत हो हम अपनी राय दें, और जब उन्होंने कहा कि हमारे ख्याल में वो जगह बेहतर है, आपने कहा ठीक है यहां से कैंप उखाड़ो वहां लगा दो। वह अमरुहुम शूरा बैनहुम वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, एक और शय जो लाजिम है इकामत दीन की जिद्दोजहद में, जहां वक्त लगेगा, जहां आपकी तवानाई सर्फ होगी, उसमें पैसा भी लाजिम दरकार है, वो दावत दीन का काम हो, इकामत दीन की जिद्दोजहद हो। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, ये इन्फाक का मज़मून आ गया, और जो कुछ के हमने उन्हें दिया है उसमें से वो इन्फाक करते हैं। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून, ये वो चीज है जिसके लिए मैंने नोट कराया था कि एक है दावत दीन का मरहला, उस दावत के मरहले में तो सूरत वो बताई गई कि इदफा बिल्लती अहसन, अगर कोई तुम्हें गाली दे तुम दुआ दो, कोई तुम्हें पत्थर मारे तुम फूल पेश करो, लेकिन इकामत दीन की जिद्दोजहद उसके अंदर आगे चलकर मामला आता है। जैसे किताल का मरहला आ गया तो वहां तो फरमाया कातिलू फी सबीलिल्लाहि लज़ीना युकातिलूनकुम अखरजूहुम मिन हैसु अखरजूकुम, निकालो उन्हें वहां से जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला है। यहां आकर मामला क्या है? वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून, और वो लोग के जिन पर अगर कोई ज्यादती की जाती है तो वो बदला लेते हैं। यानी यहां पर अब तो इसको असल में जद्दोजहद जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसके भी अगर आप दो मराहिल समझेंगे तो एक जो मक्की दौर में वो था वो दावत का मरहला था, अभी उसमें इकदाम कोई नहीं किया गया, लेकिन जब इकामत दीन के लिए इकदाम शुरू हो जाएगा, आगे बढ़कर बातिल को चैलेंज करेंगे, तो अब वो बात नहीं चल सकती कि माफ कर दिया करें। वहां तो बल्कि ये है कि जो गज़वाए बदर में जो असीर हुए थे उनको भी अगर फिदिया लेकर छोड़ दिया गया तो अल्लाह ताला की तरफ से उस पर भी इजहार नापसंदीदगी हो गया, बल्कि हजरत उमर की राय की जो है गोया के ताइद की वही ने कि इनको तो सबको कत्ल किया जाना चाहिए था, और वो हमारे अंदर जो इनके रिश्तेदार हैं करीबी वो अपने हाथ से खत्म करते, इसलिए कि ये सदिया देकर चले जाएंगे, जाहिर बात है कि अगले साल वही लोग अक्सर बेशतर आ गए कि नहीं आ गए, वो चढ़ाई करके आ गए उहद के अंदर। तो इसलिए वहां पर आकर जब इकामत दीन का मरहला जो है इकदाम के मरहले में वो जिद्दोजहद आती है तो उसमें है वल्लज़ीन इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून, ये गोया के इन दोनों मराहिल का आपस का फर्क और तफावुत है। इस पर मजीद गुफ्तगू इंशाअल्लाह अगले सेशन में होगी। वल्लज़ीन इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून वजज़ाउ सय्यतिन सय्यतुम मिस्लुहा فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل
انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الارض بغير الحق اولئك لهم عذاب اليم ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. یہ میں پچھلی نشست میں عرض کر چکا ہوں کہ قرآن حکیم میں جو سورتوں کے عمود ہوتے ہیں ظاہر بات ہے کہ اس پر تدبر کرنا پڑتا ہے کہ اصل اس سورہ مبارکہ کا مرکزی مضمون کیا ہے. بہت سے مضامین تو کتاب المتشابہن بہت سے مضامین جو ہیں مکی سورتوں کے ایک دوسرے سے مشابہ ہیں، کافی چیزیں جو ہیں دہرا دہرا کر آتی ہیں ذرا مختلف الفاظ میں مختلف اسالیب میں. تو سورہ شورا کا جو عمود ہے وہ ہے اقامت دین. اس کے اعتبار سے جو اہم ترین آیات اس کی ہیں ان کو ایک دفعہ پھر گن لیجئے. آیت نمبر 10 آئی تھی، وما اختلفتم فیہ من شیء فحکمہ الی اللہ. حاکمیت اللہ کی ہے، حکم دینے کا اختیار اس کا ہے. یہ تقریباً وہی بات ہو گئی جو سورہ یوسف میں ہم دیکھ چکے. حضرت یوسف نے کیا کہا تھا اپنے جیل کے ساتھیوں سے، ان الحکم الا للہ ذلک الدین القیم. یہ دین قیم ہے کہ حاکمیت کا اختیار اللہ کے پاس ہے. اس کے بعد 13ویں آیت سے لے کر ویسے تو 21ویں آیت تک یہ 9 آیات کا ایک مضمون ہے جو اہم ترین ہے، لیکن میں پہلی 3 آیتیں جو ہیں وہ بہت ہی جامع بہت اہم ہیں، جس میں سے آیت نمبر 13 میں آیا ان نقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. دین قائم کرو اور دین کے معاملے میں تفرقے میں مبتلا نہ ہو، اور جزیات میں اختلاف ہو جائے کوئی بات نہیں ہے، لیکن دین جو اصل وحدت ہے اور اس کی اقامت کی جدوجہد اس میں تفرقہ نہیں. پھر اس میں حضور کو حکم کہ آپ ڈٹے رہیے، اسی بات کا حکم دیتے رہیے، اور اس میں یہ کہ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے، اور اہم ترین بات آ گئی وعمر تو عدل بینکم، کہہ دیجئے کہ میں عدل قائم کرنے آیا ہوں، میں صرف واعظ کہنے والا نہیں ہوں بلکہ عدل قائم کرنا یہ میرا فرض منصبی ہے. پھر اسی سلسلے کی آخری آیت جو ہے 21ویں آیت، اس میں یہ ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ، کیا ان کے شریکوں میں کوئی ایسا بھی ہے جس نے دین دیا ہو ان کو. اصل میں تو اللہ وہ ہے جس نے تمہیں دین دیا ہے، دین حق دیا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تمہیں مکمل نظام زندگی دیا ہے. تو یہ اس کے بعد پھر یہ آیات جو ہم پڑھ رہے تھے کہ جو لوگ اب اس کے لیے کمر کس لیں انہیں دیکھنا چاہیے کہ انہیں اپنے اندر کیا اوصاف پیدا کرنے ہیں. اس میں بھی پہلی 3 آیتیں میں سے کل آیتیں یہ 8 ہیں، آیت نمبر 36 سے 43 تک، لیکن یہ کہ پہلی 3 آیتیں جو ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں وہ بہت ہی جامع ہیں. ان میں جو چیزیں ہم پڑھ چکے ہیں وہ نوٹ کر لیجئے. سب سے پہلی بات یہ کہ یہ بات پوری طرح واضح ہو جائے کہ دنیا و ما فیہا ان کی کوئی وقت نہیں ہے، اصل شے وہ ہے جو اللہ کے پاس ہے. انسان فیصلہ کر لے کہ میں طالب آخرت ہوں، دنیا میں رہنا ہے، زندہ رہنا ہے، اس کی ضروریات فراہم کرنی ہے، متاع ہے، ضرورت کی حد تک جو ہے اس میں وقت لگایا جائے گا، لیکن یہ کہ اصل مطلوب آخرت ہے. نمبر 2، توکل اس جدوجہد میں صرف اللہ کی ذات پر ہو، اپنے وسائل پر نہیں، اپنی ذہانت پر نہیں، اپنی قوت پر نہیں، اپنی صلاحیت پر نہیں. نمبر 3، جو کبیرہ گناہ ہے ان سے انسان بالکل مجتنب ہو، ان میں سے کسی میں ملوث نہ ہو، فحش سے بالکل اپنے آپ کو پاک رکھے، اور پھر یہ کہ وہ غصے کو اپنے قابو میں رکھے. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ. اس کے بعد اب وہ اللہ کی اس پکار پر جب لبیک کہتا ہے، اس کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے وہ فیصلہ کر لیتا ہے، وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ، اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کی ساتھ ایک قلبی رشتہ قائم رکھنے کے لیے التزام نماز، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اور پھر مشاورت کا انتظام، اور آخری بات یہ کہ جو کچھ اللہ نے دیا اسے لگا دینا، کھپا دینا، جہاد بالمال. 3 آیتوں میں اتنی باتیں ہیں کہ جو سامنے آئی ہیں، اور یہ مکی صورت ہے، یعنی یہ سمجھیے کہ جو کچھ مدنی دور میں آ کر پھر صحابہ کرام کی طرف سے جو چیزیں ظاہر ہوئی ہیں اس کے لیے گویا کہ یہ ہے تمہید، یہ میدان تیار کیا گیا ہے ان کو، اس کے لیے ذہنن جو ہے پوری طریقے سے تیار کر لیا گیا ہے مکی صورتوں میں. البتہ اب جو 5 آیتیں ہیں ان میں در حقیقت ایک ہی مضمون آ رہا ہے جو میں عرض کر چکا ہوں کہ پچھلی سورت جو ہے وہ اس کا مرکزی مضمون تھا دعوت. اس میں تو یہ ہے دعوت کے مرحلے پر تو آپ کو خوش آمد بھی کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو جا کر ان کے دروازوں پر دستک دینی پڑے گی، ان کی جلی کٹی باتیں بھی سننی ہوں گی،
और यह कि अगर वो गालियां दें तो भी सब्र करना होगा, वो अगर कुछ और आप पर ज्यादती करें बर्दाश्त करना होगा, वो मामला और है। लेकिन इकामत दीन की जिद्दोजहद में एक वक्त वो आता है कि फिर जब एक्टिव रेजिस्टेंस होती है, वो पहला दौर खत्म हुआ, अब जब आ गया वो दौर एक्टिव रेजिस्टेंस चैलेंज मैदान में आकर और बातिल को ललकारना, अब वहां यह है कि अब यह कानून बदल गया। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्यु हुम यंतसिरून, वो लोग के जिन पर अगर कोई ज्यादती हो वो बदला लेते हैं। वजज़ाउ सय्यतिन सय्यतुम मिस्लुहा, आप देखिए किस कदर इसमें बज़ाहिर कंट्रास्ट है। ला तस्तवील हसनतु वला सय्या इदफा बिल्लती अहसन, वहां तो यह तल्कीन थी और यहां पर तल्कीन मुख्तलिफ है। और यही दो अदवार हैं हुजूर की सीरत के। मक्के में हुक्म यह था कि तुम्हारे टुकड़े भी कर दिए जाए तो तुमने हाथ नहीं उठाना, कुफ्फू अयदीयकुम। मदीने में आगे फरमाया गया कि भड़ो जंग करो, ईंट का जवाब पत्थर से दो, जो ज्यादती वो करें उतनी ज्यादती तुम भी करने का तुम्हें हक है। वो अगर बट्टा लगाते हैं अशरे हुरुम की हुरमत को तो तुम भी अब इस वजह से रुक ना जाओ कि अशरे हुरुम है, उनको उसी महीने में उनको भी कत्ल करो। ये सारी चीजें जो है अब सूरह बकरा के अंदर पढ़ा है। तो ये अंदाज जो है, ये दावत और इकामत इन दोनों अल्फाज के हवाले से इसको समझ लीजिए कि ये फर्क और तफावत है। जजाओ सैयतिन सैयतुन मिस्लुहा, और बुराई का बदला वैसी ही बुराई है। फमन अफा वास्लाह फाजरहु अलल्लाह, हां अगर कोई माफ कर दे और माफ में करने में इस्लाह की सूरत नजर आ रही हो, यह माफ करना अगर इसी एतबार से हो कि किसी शख्स को माफ करने से तवक्को हो कि वो सही हो जाएगा, दुरुस्त अपने आप को कर लेगा, फाजरहु अलल्लाह, तो ऐसे शख्स का अजर अल्लाह के जिम्मे है। इन्नहु ला युहिब्बु ज़ालिमीन, यानी अल्लाह जालिमों को पसंद नहीं करता। ये हम पढ़ चुके हैं सूरह बकरा में भी, वलकुम फिल किसास हयातुन या उलिल अलबाब, ए होशमंदो किसास में जिंदगी है। वलमन इंतसरा बादा ज़ुल्मिही, और जो शख्स बदला ले इंतकाम ले इसके बाद उस पर जुल्म किया गया, फौलाएक मा अलैहिम मिन सबील, तो उस पर कोई इल्जाम नहीं। आप ये नहीं कह सकते भाई तुमने माफ क्यों नहीं किया, नहीं उसका हक है, अगर वो माफ नहीं करता वो बदला ले सकता है। वलमन इंतसरा, देखिए अंदाज ही बिल्कुल मुख्तलिफ है। और यही दो मरहले हैं, इसी को फिर हाईलाइट किया है प्रोफेसर मंगुमरी वॉट ने। मोहम्मद एट मक्का कुछ और है, मोहम्मद एट मदीना कुछ और है। वहां सूरत ये थी कि कुफू अदियकुम, अपने हाथ बंधे रखो। नगमा है बुलबुल शोरीदा तेरा, खाम अभी अपने सीने में इसे और जरा थाम अभी, एक वक्त आएगा तुम्हें इजाजत दी जाएगी, तुम अपने पूरा इंतकाम लेना इनसे। जैसा कि मैंने अर्ज किया, जिस तरह फिर हजरत बिलाल ने कत्ल किया है अपने उस आका को, साबिक आका को, उबैया इब्न खल्क को, वो उनको उसका हक था। वला मन इंतसर बाद ज़ुल्म, ये बिल्कुल उसी तरह की बात आ गई जैसे कि छठे पारे की पहली आयत थी, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सू इल्ला मन ज़ुलिम, अल्लाह को कोई बुरी बात जबान से निकालना बुलंद आवाज से पसंद नहीं है, लेकिन वो शख्स जिस पर जुल्म किया गया मजलूम है वो इससे मुस्तस्ना रहेगा। वला मन इंतसर बाद ज़ुल्म, जो बदला लेता है इंतकाम लेता है जबकि उसके ऊपर ज़ुल्म किया गया, फौलाएक मा अलैहिम मिन सबील, उस पर कोई मलामत नहीं है, कोई इल्जाम नहीं। इन्नमा सबीलु अलल लज़ीना यज़लिमूना नास, असल में तो इल्जाम उन पर है कि जो लोगों पर जुल्म करते हैं, उनके हुकूक तल्फ करते हैं, उन्हें एक्सप्लॉइट करते हैं। वह यबगून फिल अर्ज़ बिग़ैरिल हक, और जमीन के अंदर सरकशी करते हैं ना हक, खुद हाकिम बनते हैं, कौमों को अपना गुलाम बनाते हैं, कौमों का इस्तेसाल करते हैं, उनका खून चूसते हैं। इल्जाम होगा तो उन पर होगा, ना ये कि जो लोग बदला लेते हैं। उलाएक लहुम अज़ाबुन अलीम, अब देखिए अदल और इंसाफ की क्या अहमियत है। और ये मैं नोट कराता आ रहा हूं आपको, सूरह आले इमरान में फरमाया अल्लाह की शान में, कायमम बिल किस्त, वो किस्त का कायम करने वाला है। सूरह निसा में फरमाया मुसलमानों से, या अय्युह लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिल किस्त शुहदा लिल्लाह। सूरह मायदा में फिर फरमाया, या अय्युह लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन लिल्लाह शुहदा बिल किस्त। और उसके बाद अब आप देख रहे हैं इस सूरह मुबारका में हुजूर से कहा गया कि कह दीजिए मुझे भेजा गया है अदल कायम करने के लिए, वह उमिर तुले आदिला बैनकुम। और ये है असल जो कि लोगों के हुकूक को गसब करते हैं, उन पर जुल्म ढाते हैं, और ये कि जमीन में सरकशी करते हैं नाहक, उन पर है इल्जाम। वाला मन सबरा उलाय का लहुम अजाबुल अलीम, ये वो लोग हैं जिनके लिए अजाब अलीम है। वाला मन सबरा व गफरा इन नजाल कलमिन अजमिल उमूर, हाँ ये ऐसी कैफियत हो सकती है कोई शख्स सब्र करे और माफ कर दे तो ये बहुत बड़े ऊंचे और बड़ी हिम्मत के कामों में से है, लेकिन ये देख देख कर सिचुएशन के मुताबिक होगा। इसके बाद फिर वही मक्की सूरतों के जो मज़ामीन हैं उसको देखिए, वमन युद्दिल्लाहु फमा लहु मिन वलीय मिन बादिह, और जिसको अल्लाह ताला ने गुमराह कर दिया हो, यानी जिसकी गुमराही पर अल्लाह ताला की तरफ से मोहर लग चुकी है, तो उसके लिए फिर कोई नहीं है इसके बाद कोई वली,
कोई नहीं है कि जो उसको हिदायत दे सके। वतरा ज़ालिमीन लम्मा राउल अज़ाब यकूलून हल इला मरदी मिन सबील, और तुम देखोगे ज़ालिमों के जब वो देखेंगे अज़ाब को तो वो कहेंगे कि कहीं फिर जाने के लिए कोई रास्ता है या नहीं, लौट जाने के लिए दुनिया की तरफ वापस जाने का भी कोई रास्ता है या नहीं। वतराहुम युरज़ून अलैहा, और जब तुम देखोगे उन्हें कि वो पेश किए जाएंगे अज़ाब के सामने, जहन्नम के सामने खड़े किए जाएंगे। खाशईन मिनज़्ज़ुल, उनकी निगाहें जमीन में गड़ी हुई होंगी उस जिल्लत की वजह से। यन्ज़ुरून मिन तरफिन खफी, अपनी कनखियों से देख रहे होंगे, अपने एक दूसरे से बात करेंगे। वक़ाल अल्लज़ीन आमनू, और अहले ईमान उस वक्त कहेंगे इन्नल खासिरीन अल्लज़ीन खसरू अनफुसहुम वअहलीहिम यौमल क़ियामा, वाकईतन तबाह और बर्बाद होने वाले तो वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को और अपने अहलो अयाल को क़ियामत के दिन इस खिसारे और इस तबाही में मुब्तला किया। अला इन ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिन मुक़ीम, आगाह हो जाओ कि यकीनन ये ज़ालिम एक मुसलसल अज़ाब में रहेंगे, कायम रहने वाला, दाइम रहने वाला अज़ाब। वमा काना लहुम मिन औलिया यंसुरूनहुम मिन दूनिल्लाह, और इनके कोई मददगार नहीं होंगे कि जो इनकी मदद कर सके अल्लाह के मुकाबले में। वमन युद्लिल्लाहु फमा लहुम मिन सबील, और जिसे अल्लाह ताला ने गुमराह कर दिया हो अब उसके लिए कोई रास्ता नहीं। अब फिर दो आयतें बड़ी अजीम आ रही हैं कि जो इकामत दीन से मुतालिक हैं। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहू मिन अल्लाह मा लकुम मिन मलजा यौमइज़िन वमा लकुम मिन नकीर। वही लफ्ज़ इस्तजाबत आ गया, वल्लज़ीन इस्तजाबू लिरब्बिहिम, वहां वो मदह के अंदाज में था जिन लोगों ने अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहा। अब यहां पुकार है, ये सब कुछ तुमने सुन लिया, पढ़ लिया, देख लिया, समझ लिया। इस्तजीबू लिरब्बिकुम, अब अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहो। मिन कबल अंजात ये यौम ला मरद लहू मिन अल्लाह, इससे पहले पहले कि अल्लाह के हुक्म से वो दिन आ जाए कि फिर जिसको लौटाया नहीं जा सकेगा। तुम्हारी मौत का वक्त भी आ सकता है, कल आ सकता है, तुमने लंबे चौड़े प्लान बनाए हुए हैं, ये मैं कर लूं, जरा ये कर लूं, इससे फारिग हो जाऊं, इस जिम्मेदारी से निबट लूं, फिर बस अपने आप को फारिग कर दूंगा दीन के लिए। पता नहीं वो वक्त आता है कि नहीं आता, तुम्हारे पास इतनी मोहलत है कि नहीं है। देर मत करो, इस्तजीबू लिरब्बिकुम, अपने रब की। और वो इस्तजावत किस बात की? अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी, के दीन को कायम करो और इकामत दीन, दीन और इकामत दीन की जिद्दोजहद में इख्तिलाफ न करो। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन कब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहू मिन अल्लाह मा लकुम मिन मलजा यौमइज़िन, नहीं होगा तुम्हारे लिए उस दिन कोई ठिकाना, कहीं जाए पनाह नहीं मिलेगी। वमा लकुम बिन नकीर, और नहीं होगा तुम्हारे लिए वहां मुनकिर हो जाना, इनकार कर देना, तुम अपनी खताओं से इनकार नहीं कर सकोगे। फइन आरदू, अब यहां खिताब है हुजूर से, ए नबी फइन आरदू, अगर ये एराज करें, अगर अल्लाह की इस पुकार पर लब्बैक न कहें, अगर इसके लिए कमर न कसें, फमा अरसलना का अलैहिम हफीजा, तो हमने आपको इन पर कोई जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा है, आप इनके ऊपर दारोगा बनाकर नहीं भेजे गए। इन अलैका इल्लल बलाग, नहीं है आप पर मगर साफ साफ पहुंचा देने की जिम्मेदारी। ये हुजूर की तरफ रुख करके फरमाया, वइन्ना इज़ा अज़क़ना लिंसान मिन्ना रहमतन, और जब हम इंसान को अपनी रहमत का मजा चखाते हैं, फरेहा बेहा, तो वह इतराता है और खुशी से फूले नहीं समाता। वह इन तुसिब हम सही है तुम बेमा कदमत एदीहिम, और अगर उन्हें कोई आ पड़े उन पर कोई बुराई उनके अपने हाथों के करतूतों के बदौलत, फ़इन्नल इंसाना कफूर, तो इंसान बिल्कुल नाशुक्रा बन जाता है। लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन की बादशाही अल्लाह ही के लिए। आम तौर पर आता है लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, यहां पर देखिए नोट किया लिल्लाहि मुल्कु समावाति, इसलिए कि इकामत दीन, अल्लाह की हाकमियत, निजाम का कायम करना, उसकी मुनासबत से लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, जमीन और आसमान की बादशाही अल्लाह ही के लिए। यखलुकु मा यशा, वो जो चाहता है पैदा करता है। यहबु लिमन यशाउ इनासन, जिसको चाहता है बेटियां ही बेटियां देता है। वह यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, और जिसको चाहता है बेटे ही बेटे देता है। और युज़व्विजुहुम ज़ुक्रानन व इनासा, या जोड़े जोड़े कर देता है कि लड़के भी और लड़कियां भी, बेटे भी और बेटियां भी। वह यजअलु मन यशाउ अकीमा, और जिसको चाहता है बांझ कर देता है कि उसकी औलाद नहीं होती। इन्नहू अलीमुन कदीर, वो अलीम है, जो कुछ कर रहा है अपने इल्म की बुनियाद पर कर रहा है, कदीर है, उसे हर कुदरत हासिल है। अब वो आयत आ गई कज़ालिका, कज़ालिका क्या, किस तरह वही करता है अल्लाह। ये है वही के हकीकत के और अकसाम के मौजू पर कुरान मजीद की अहम तरीन आयत है। वमा काना लिबशरिन युकल्लिमहुल्लाह, किसी बशर का ये मकाम नहीं है कि अल्लाह उससे कलाम करे।
यानी यह नहीं कि अल्लाह के लिए मुमकिन नहीं है, नहीं, इंसान वो इतनी पस्ती में है इस वक्त कि उसका ये मकाम नहीं है, उसके लिए ये मुमकिन नहीं है, उसके लिए मुमकिन नहीं है। अल्लाह तो जो चाहे करे। मा काना ने बशर अय्युकल्लिमहुल्लाह, नहीं है किसी बशर का ये मामला और ये उसका मकाम नहीं है कि अल्लाह उसे कलाम करे, इल्ला वहयन, या सिवाय वही के, वे वही है जो बराह रास्त होती है, अल्लाह ताला किसी के दिल में डाल देता है, इल्का है, इल्हाम है, यह है वही की पहली शक्ल, बराह रास्त अल्लाह। औ मिन वराए हिजाब, या फिर बात करता भी है तो ओट से, पर्दे की ओट से, जैसे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बात की है, वो बात हुई है, कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, लेकिन मिन वराए हिजाब। तीसरी शक्ल, औ युरसिला रसूलन, या फिर वो अपने किसी पैगाम पर को एलची को भेजता है, फरिश्ते को भेजता है, फयूहिया बेइज़्निही मा यशा, और फिर वो वही करता है अल्लाह के हुक्म से जो वो चाहता है। तो गोया के तीन शक्लें हो गई, वही बराह रास्त अल्लाह की तरफ से, ये इल्हाम है, इल्का है, जैसे कि वो शहद की मक्खी को वही कर रहा है, हर आसमान में वही कर दी है, गैर नबी थी हजरत मूसा की वालदा, उनको वही कर दी, वो जो दिल में डाल दे। और दूसरे ये कि कलाम की दूसरी शक्ल, मिन वराए हिजाब, जैसे हजरत मूसा। तीसरा ये है कुरान के नुज़ूल की शक्ल, कि जिब्रील के जरिए से, फरिश्ते के जरिए से वो कुरान आया है और वो उन्होंने हुजूर के कल्बे मुबारक पर बराह रास्त नाज़िल किया है। इन्नहु अलीयुल हकीम, अल्लाह बहुत बुलंद बाला है, यानी अल्लाह की जो शान है वो इतनी बुलंद है कि वो इससे आगे इंसान से खुल्लम खुल्ला जो है कलाम करना उसकी शान से फरोतर है। और हकीम है, कमाल हिकमत वाला है, उसने जो भी तरीका बनाया कम्युनिकेशन का इंसानों के साथ, वो ये तरीका है जो उसने बता दिया। वह कज़ालिका वहीना इलैका रूहम मिन अम्रिना, इसी तरह हमने वही की है ए नबी, आपके जानिब अपने अम्र में से एक रूह। अब यहां वही को फिर रूह कहा है, रूह मिन अम्र। वह कज़ालिका वहीना इलैका रूहम मिन अम्रिना, ये कुरान जो है ये रूह मिन अम्रिना है, ये हमने आपकी तरफ वही किया है। और ये अब अहम तरीन मकाम आ रहा है कुरान में, ये बताने के लिए कि खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान जो है वो भी कुरान के जरिए से दर हकीकत उसने एक हकीकी और वाकई शक्ल इख्तियार की है। हुजूर को ईमान कहां से मिला? हुजूर खुद जो है वो तो एक ईमान की दहकती हुई भट्टी थे कि जो भी आपके करीब आया उसे ईमान मिल गया। अगर उसके अंदर, अगर तो बैड कंडक्टर ऑफ हीट है तो जाहिर बात है कि भट्टी के सामने बैठ जाओ, कुछ भी हो जाओ, बैड कंडक्टर को तो हीट नहीं पहुंचेगी। लेकिन गुड कंडक्टर होगा तो जो भी होगा, भट्टी के सामने होगा, उसे हरारत पहुंच जाएगी। हुजूर को कहां से मिला ईमान, ये सवाल है। मां कुंता तदरीम अल किताब वल ईमान, ए नबी आप नहीं जानते थे क्या होती है किताब और क्या होता है ईमान। ना आपने कोई किताब पढ़ी थी, ना आपने कोई तालीम हासिल की थी, ना आपने तौरात पढ़ी थी, आप तो इन चीजों से नावाकिफ थे, आप तो उम्मीदीन में से थे। मा कुंता तदरीम अल किताबो वलल ईमान, वलाकिन जालना हो, इस कुरान को हमने बनाया है नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना, वो नूर बनाया है कि जिसके जरिए से हम हिदायत देते हैं अपने बंदों में से जिसको चाहते। और ये सबसे पहले यूं समझिए, जो मैंने अर्ज किया है कि फितरत इंसानी में डॉर्मेंट ईमान मौजूद है, तो रूह मोहम्मदी में सबसे ज्यादा कवी, जैसे पेट्रोल की मिसाल आई थी कि जरा सी वो दीवार सुनाई अभी दूर ही होगी, पेट्रोल आगे बढ़कर जो है उसको पकड़ लेगा। इस तरीके से नूरुन अला नूर, वो नूर जो नूर मोहम्मदी में मौजूद था डॉर्मेंट था। हमारे उलमा ने अक्सर ये कहा है कि वो इजमाली ईमान था, तफसीली ईमान आपको कुरान से मिला। मैं उसकी तावील कर रहा हूं कि वो पोटेंशियल ईमान था, उसने एक्चुअल ईमान की शक्ल इख्तियार की कुरान के जरिए से। ये ताबीर जो है ये उसकी ज्यादा सही तर ताबीर है कि कुरान रूह मोहम्मदी में वो ईमान जो है मौजूद था, डॉर्मेंट था, पोटेंशियल था, उसको कुरान ने आकर जगमगाया, एक्टिवेट कर दिया। वकज़ालिका ओहैना इलैका रूहा मिन अम्रिना मा कुंत तदरीम अल किताब वलल ईमान वलाकिन जालनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना। और जब आपका, आपके कल्ब मुबारक में वो ईमान नूरन अला नूर जगमगा उठा है, अब आप हिदायत देंगे लोगों को सीधे रास्ते की तरफ। अब आप यूं समझिए कि रोशनी का मीनार बन गए हैं कि जो जहाजों को रास्ता दिखाता है। इन्नक लतहदी इला सिराति मुस्तकीम सिरातिल्लाहि अल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, उस अल्लाह के रास्ते की तरफ कि जिसके लिए मिल्कियत है हर शय जो आसमानों में है और हर शय जो जमीन में है। अला इल्लाहि तसीरुल उमूर, आगाह हो जाओ कि अल्लाह ही की तरफ तमाम मामलात लौटा दिए जाएंगे।
وسلمنا